Hello friends, in this video I will explain the poem The Voice of the Rain, बारिश की आवाज़। पोएम द वॉइस ऑफ द रेन की पोएट है वाल्ट व्हिटमैन, एक अमेरिकन कवि। इस पोएम के माध्यम से पोएट व्हिटमैन प्रकृति और मनुष्य के बीच संबंध प्रदर्शित किया, जो उनकी पोएम में एक विशेष महत्व रखता है। ये पोएम प्राकृतिक उद्देश्य और पोएट की बारिश के साथ बातचीत का अंतरंग अनुभवों के एक वर्णना है, अर्थात पोएट की प्रकृति के प्रति प्रेम, आत्म अनुभव और श्रद्धा इस पोएम के द्वारा व्यक्त की गई है। इस पोएम की सेंट्रल आइडिया यानी कि केंद्रीय विचार है, ये पोएम बारिश की शाश्वत भूमिका प्रकट करता है। बारिश पृथ्वी के विभिन्न तत्वों को पालन पोषण और सफाई करती है और इसे ठंडा भी करती है। बारिश पहले भूमि और समुद्रिक जल पृष्ठ से वेपर यानी कि बाष्प होकर आकाश की ओर चली जाती है और वायु में जल बाष्प संघनित होकर पानी की छोटी छोटी बूंदें में बदल जाती है। हालांकि इसके आकार जल बाष्प में बदल जाती है, तभी भी ये बारिश के रूप में फिर पृथ्वी पर सूखे भूमि को धोने के लिए और सबको पानी प्रदान करने के लिए नीचे चली आती है। अब चलिए पोएम को डिटेल समझते हैं। And who art thou? Said I to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer as here translated. I am the poem of earth, said the voice of the rain. Thou means you, soft falling means dropping softly, धीरे से गिरना, shower means raindrops, बारिश की बूंदें। पोएट व्हिटमैन सॉफ्ट फॉलिंग रेन यानी कि बारिश को पूछा कि तुम्हारी पहचान क्या है। बारिश आश्चर्य होकर पोएट के क्वेश्चन को जो रिप्लाई दिया, पोएट उसे इस पोएम के द्वारा अपने रीडर्स यानी कि पाठकों के लिए ट्रांसलेट यानी कि अनुवाद किया। बारिश अपनी आवाज़ में पोएट को कहा, मैं इस पृथ्वी का पोएम हूँ। जैसे एक कविता मनुष्य को खुशी देती है, वैसे ही मैं धरती माता को खुशी देती हूँ। Eternal, I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, upward to heaven, whence vaguely formed, altogether changed, and yet the same. Eternal means everlasting, anadi. Impalpable means difficult to understand, समझने में कठिन. Bottomless means बहुत गहरा. अपवर्ड मीन्स ऊपर की ओर. व्हेंस मीन्स जहाँ से. वैगली मीन्स अनिश्चित रूप से. बारिश कहती है, मैं एक इटर्नल या अनादि प्रोसेस हूँ और मैं भिन्न भिन्न समय पर भिन्न भिन्न आकार लेती हूँ। मैं भूमि और गंभीर समुद्र से जल बाष्प की रूप में आकाश की ओर चली जाती हूँ और मेघ में बदल जाती हूँ। हालांकि मेरी रूप तो बदल जाती है, परंतु मैं फिर से बारिश के रूप में नीचे चली आती हूँ। प्रकृति के ये नियम मनुष्य के समझ के बाहर है। I descend to lave the droughts, atoms, dust layers of the globe, and all that in them without me,
were seeds only, latent, unborn. Descend means fall downwards, नीचे की ओर गिरना. Lave means wash, धोना. Droughts means dry, अनावृष्टि, सूखा. Atoms means very tiny particles, परमाणु. Latent means inactive, निष्क्रिय. बारिश कहती है, मैं आकाश से रेनड्रॉप्स यानी कि पानी के छोटे छोटे बूंदे के रूप में नीचे आकर पृथ्वी के सूखी भूमि और धूल स्तरों को सफाई करती हो. ये सूखी पृथ्वी को जीवन दान देती हो और पृथ्वी को धूल मुक्त और हरा भरा बना देती हो. सूखा के कारण जो बीज सूए पड़े रहते हैं, मैं उसे न्यू प्लांट में डेवलप यानी कि अंकुरन होने में मदद करती हूँ. एंड फॉर एवर बाय डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट. ओरिजिन मीन्स सोर्स, उत्पत्ति. बारिश कहती है, और इसी तरह मैं धूल से भरी सारे पृथ्वी को साफ करके अधिक सुंदर और हरा भरा बना देती हूँ. फिर से इस पृथ्वी के हर चीज़ें जी उठते हैं. फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट, wandering, reckoned or unreckoned, duly with love returns. Wandering means moving from one place to another, bhatakna. Reckoned or unreckoned means cared about or uncared for. Duly means properly, विधिवत. ये लास्ट दो लाइन्स रेन एंड म्यूजिक के बीच समान अंतर का संकेत दे रहा है. पोएट के अनुसार म्यूजिक जिस तरह पोएट के माइंड एंड हार्ट में पैदा होती है, जिससे उनकी आत्मा को खुशी मिलती है, उसी तरह बारिश पृथ्वी से ही पैदा होता है और आकाश में बहुत सारे कार्य करके फिर पृथ्वी में चली आती है.